बेसिकली दिस सो द बेसिकली लीवर सीक्रेट्स द बाइल जूस. डू यू नो दैट? डू यू नो बाइल सॉल्ट? NaHCO3, मेनी थिंग दैट NaHCO3 इज द बाइल सॉल्ट. नो, बाइल सॉल्ट इज एक्चुअली सोडियम ग्लाइकोकोलेट एंड सोडियम टाउरोकोलेट. दिस टू नेम्स रिमेंबर, सोडियम ग्लाइको GLYCO CHO LATE ग्लाइकोकोलेट एंड सोडियम टाउरोक्लोरेट. दीज आर कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर. सी इट इज आई एम राइटिंग हेयर, सोडियम ग्लाइकोकोलेट. यू डोंट रिक्वायर दिस, सोडियम टाउरो कोलेक्ट. ठीक है, दिस टू कन्फर्म्स द बाइल जूस और बाइल सॉल्ट. बाइल सॉल्ट क्या करता है? हैज द सेम एक्शन इमल्सिफिकेशन ऑफ द फैट. मींस फैट को ब्रेक, मतलब फैट को ब्रेक डाउन करने के लिए तो लिपिड्स को ब्रेक डाउन करने के लिए तो लाइपेस चाहिए ना, लेकिन लाइपेस के तो सर्फेस एरिया इंक्रीज करना पड़ेगा. तो सर्फेस एरिया इंक्रीज करने के लिए कौन काम करता है? सर्फेस एरिया इंक्रीज करने के लिए बाइल जूस काम करता है. इज दिस क्लियर? दैट इज नोन एज इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट. क्लियर? फैट जैसे ऐसे जोटला पकाई के रहता है, उसको ब्रेक डाउन करके ऐसे अलग अलग कर देता है. आया बात अभी समझ में? सर ग्लाइकोकोलेट और टॉरोकोलेट की सर? आई डोंट नो. सोडियम ग्लाइकोकोलेट इज द नेम ऑफ अ केमिकल, सोडियम टॉरोकोलेट इज अ नेम ऑफ अ केमिकल. व्हेन यू गो टू क्लास 12 यू स्टडी दिस. इज दिस क्लियर टू यू? सो नाउ यू अंडरस्टैंड दिस. नाउ इन द इंटेस्टाइन लॉट ऑफ डाइजेशन इज गोइंग ऑन. नाउ फैट डाइजेशन के लिए इमल्सिफिकेशन इज इंपॉर्टेंट. नाउ इन द इंटेस्टाइन डू यू नो दैट द बाइल जूस कम्स फ्रॉम द बाइल डक्ट? डू यू नो वेयर द बाइल जूस स्टोर्स? In the gallbladder. No. Bile juice gets stored in the gallbladder. Is this clear to you? This is one thing. Second thing is that bile juice gets stored in the gallbladder. That is one thing. And do you know what is the function of pancreas? Pancreas is an endocrine gland and as well as exocrine gland. Why? Because pancreas has ducts coming out of it which secretes pancreatic juice inside the small intestine. Sir, what is the function of pancreatic juice? Pancreatic juice contains pancreatic amylase, trypsin, lipase, which digest trypsin lipase. Pancreatic amylase digests carbohydrate, trypsin is what? Digests the protein, and lipase digests the fat. Also, from the lining of the intestine only, hold that, you know, folding your hands and sitting. Also, if you see the inner lining of the intestine, although villi is there, I have taught you about villi, finger like projections, which is increases the surface area so that absorptive surface area increases and supplied with blood vessels. But from the pancreatic, you know, lining also intestinal juice is produced. From the intestinal lining also intestinal juice is produced. Intestinal juice also contains lots of enzymes which breaks down the foods. So it is the action of pancreatic juice and intestinal juice and bile juice together. So which three juices are released in the small intestine if they ask? Bile juice from the liver or gallbladder, pancreatic juice from the pancreas, and intestinal juice which is secreted from the lining of the intestine into the cavity of the intestine. And also villi is a different thing. Is this clear to you? After every food is gotten absorbed and the amino acid is utilized and the glucose is utilized and whatever, and the fatty acid and glycerol got absorbed in the lacteal and the in the lacteals means the lymph vessels, right or wrong, in the villi. So that will be now used up in the cells, which is known as assimilation. The undigested food passes into the large intestine, and in the large intestine absorption of nothing occurs except for water. Water is absorbed in the large intestine, but nothing else is absorbed. So your all undigested food, broken down food, will suba come out yellow. Now why is the color is yellow? Because of the bile juice. Because bile juice में bilirubin और biliverdin present होता है. Bilirubin और biliverdin क्या है? Bilirubin और biliverdin pigment है जो क्यों तैयार होता है? Liver का और एक function पता है? RBC को kill करना, पुराने RBC को kill करना. RBC में hemoglobin pigment रहता है.
हीमोग्लोबिन पिगमेंट ब्रेक होके येलो येलो बिलीरुबिन पिगमेंट हो जाता है, वो बाइल जूस के साथ इंटेस्टाइन में आ जाता है, इसीलिए तुम्हारा खाना येलो येलो होता है। इसीलिए तुम्हारा खाना बन जाता है येलो येलो, आई मीन खाना तो यहाँ पे ब्रेक डाउन हुआ है ना। मैंने किसी को बोलते सुना था कि हमारा पूप येलो क्यों होता है, क्योंकि हम लोग हल्दी खाते हैं। अरे भाई, छोटा बच्चा तो दूध पीता है खाली, तो उसका क्यों येलो है, उसका तो सफेद होना चाहिए। इसका रीजन ये है कि बाइल बिलीबर्डिन और बिलीरुबिन जो है वो ब्रेक डाउन होके इधर आ जाता है बाइल जूस के साथ, और वो मिक्स होता है, इसलिए येलो बनता है। इज दिस क्लियर टू यू? सर, इट इज अंडर ब्लैक इन कलर आल्सो। ए चुप रे, पिगमेंट ना मिलने के वो कलर है तो व्हाई दैट योर लिवर में प्रॉब्लम है देखो। नाउ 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 पिगमेंट ना मिलने के वो कलर है तो व्हाटएवर यू हैव ईटन। हां ओके, नाउ यू सी, नाउ लिसन टू मी, डू यू नो यू शुड कंज्यूम फाइबर्स। फाइबर्स मींस आम का सॉरी एप्पल का चोकला, एप्पल छील के मत खाओ, ठीक है, वेजिटेबल्स एंड ऑल। फाइबर्स यू शुड ईट। व्हाई यू नो? बिकॉज द मोर यू टेक फाइबर्स, मोर द पैसेज ऑफ द डाइजेस्टेड फूड विल बिकम इजियर। इफ यू डोंट टेक फाइबर, द डाइजेस्टेड फूड विल बी सो हार्ड टू टेक आउट, देन सुबह सुबह आ ही निकलेगा मुंह से, लेकिन कुछ नहीं निकलेगा, ठीक है। आया बात समझ में? इसलिए फाइबर्स खाना इंपॉर्टेंट होता है, ताकि यहां से स्मूथ पैसेज हो पाए। समझ में आ गया? ये है पूरा डाइजेशन, क्लियर हो गया?